हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये जो आप एम्पलीफायर देख रहे हैं, एक मंदिर पे मैंने कुछ दिन पहले बना कर दिया था, बढ़िया अच्छे तरीके से। मैंने कोई पैसा वैसा नहीं लिया था और जो इसके अंदर सामान डाला सब कुछ मैंने अपनी तरफ से बिल्कुल फ्री दिया था। अब इसमें क्या है कि ये करीब करीब 1 साल होने वाला है, बढ़िया चला, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें अचानक ही एक समस्या आई। जैसे ऑन करते हैं अगले दिन आकर, मतलब जैसे पहले दिन चलता है तो ये दिक्कत करता है। मतलब जैसे नेक्स्ट अगले दिन पहली बार ऑन किया, जैसे बिल्कुल मतलब जैसे आपका पूरा नया दिन खुला, नया दिन हुआ और आपने सेट ऑन करा, ऑन होने के 2-4 सेकंड तक चलता है, उसके बाद ये परमानेंट बंद हो जाता है, पूरे दिन नहीं चलता, फिर अगले दिन चलता है। तो उन्होंने मुझे ये फॉल्ट बताया। पहले उससे पहले क्या था कि 1-1.5 महीने पहले ये ऐसा करा था, जो इसकी वॉल्यूम है थोड़ा बहुत हिलाने से ये प्रॉपर चल जाता था, लेकिन प्रॉब्लम सेम बननी थी। तो इसके अंदर ऐसा क्या फॉल्ट हुआ है दोस्तों, बताएंगे। बड़ा ही अजीब फॉल्ट है और मैंने इस पे देखा कि ये वीडियो आपके लिए जरूर बनाई जाए, क्योंकि ऐसे फॉल्ट आपके सामने भी आ सकते हैं और बहुत ही मतलब एक माइनर सा फॉल्ट है। माइनर से फॉल्ट की वजह से इतना बड़ा प्रॉब्लम बन गई है। हम अब देखेंगे कैसे कैसे चेक करना है, कैसे नहीं। चलिए मैं आपको पहले फॉल्ट दिखाता हूँ। ये सेट ऑन करते हैं। ये देखिए सेट ऑन हुआ और यहाँ पे ब्लूटूथ वगैरह की आवाज़ नहीं आई है, और जबकि इसका जो साउंड है यहाँ से बढ़ा हुआ है। ये देखो, ठीक है, ये देखो, ठीक है। अब मैं इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेता हूँ और कोई भी एक सॉन्ग चलाता हूँ। ये हो चुका है, ये देखो, ठीक है। यहाँ से आवाज़ फुल आप देख सकते हैं, यहाँ से सॉन्ग भी चल रहा है और यहाँ से आप आवाज़ देखेंगे। ये देखो, ये देखो, और यहाँ बेस टेबल से भी कुछ नहीं हो रहा। तो मैंने इसके अंदर जो फॉल्ट देखा दोस्तों, ऐसे मैं बता तो देता हूँ, ये सीक्रेट फॉल्ट होते हैं, लेकिन बहुत से ये मैकेनिक ऐसे इससे जलते हैं कि भाई आप ये फॉल्ट क्यों बताते हो, ऐसे ऐसे फॉल्ट क्यों बताते हो। लेकिन मेरा काम है दोस्तों सिखाने का। तो चलिए दोस्तों, मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ। यहाँ पे हम मेन बोर्ड चेक करेंगे सबसे पहले। मेन बोर्ड पे भाई हमारी पावर सप्लाई आ रही है नहीं आ रही है। तो इसमें दोस्तों जो पावर सप्लाई थी वो तो बिल्कुल ओके थी, मैं फिर भी दिखा देना चाहता हूँ। देखिए ये मल्टीमीटर है, ठीक है। और यहाँ से मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये प्लस वोल्टेज है यहाँ पे और यहाँ पे ग्राउंड है। तो देखिए 33 वोल्टेज डीसी की आ रही है और फिर देखता हूँ इधर की माइनस वाली वोल्टेज, मतलब वही मैंने सीधी लगा रखी है, तो इधर भी 33 है। तो जो इसको कार्ड को जो वोल्टेज मिलती है वो बिल्कुल प्रॉपर है, ठीक है, प्लस माइनस। अब इसमें दोस्तों यहाँ पे 0-12 मिलती है, जो कि सेट को चलाने के लिए वो ग्रीन लाइट आ रही है कि ये मिल रही है बिल्कुल प्रॉपर। अगर मैं इसे यहाँ से हटा देता हूँ, देख सकते हैं, तो ये 0-12 डिसेबल होने के बाद सर्किट ऑफ हो जाता है, इसका ड्राइवर सेक्शन। इसे वापसी लगाता हूँ मैं, ये देखिए वापसी आ चुकी है। अब मैं यहाँ से इसका ऑडियो वाला कनेक्टर हटाता हूँ। जो फॉल्ट है, जब मैंने निकाला ऑडियो कनेक्टर हटाने के बाद मैंने चेक किया, ये देखो ऑडियो कनेक्टर हटा दिया। ऑडियो कनेक्टर हटाने के बाद मैं यहाँ पे देखूंगा, आपको दिखाता हूँ। एक चिमटी लेता हूँ ट्वीजर छोटी सी, तो यहाँ पे देखिए, ये देखो, ये देखो, ये देखो, आवाज आ रही है। मतलब जैसे ही हम यहाँ ऑडियो दे रहे हैं, ये देखो, यहाँ तो ऑडियो आ रही है प्रॉपर। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये जो हमारा मेन बोर्ड है ये तो बिल्कुल ओके है, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। मेन बोर्ड के अंदर प्रॉब्लम जो है हमारे ऑडियो बोर्ड में। मैंने ऑडियो बोर्ड अलग से लगा कर देखा है, प्रॉपर चल चुका, लेकिन दोस्तों मैं चेंज नहीं करता, मैं मोस्टली रिपेयर करता हूँ। चलिए अब फॉल्ट आपको दिखा देते हैं। इसको वापसी लगा देते हैं ऐसे ही, यहाँ से हम वापसी से ऐसे ही लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने दोस्तों ऑडियो का तो कनेक्टर लगा दिया है और सेट चल भी रहा है। अब देखिए दोस्तों, जो इसमें फॉल्ट था इस वाले बोर्ड में, ऑडियो सेक्शन का अगर जो वॉल्यूम खराब हो जाता है तब ये इसके अंदर ऐसा फॉल्ट आता है। तो यहाँ पे इसके 3 तार लगे हुए थे, एक इसमें से जंग की वजह से वो खराब हो चुका था, क्योंकि नाले के पास रहते हैं ये सेट जो है, नाले के पास। तो देखिए यहाँ मैंने जैसे ही मैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगाऊंगा या अर्थिंग दे दूंगा, ये देखिए, ये देखिए। अब मैं जैसे ही सॉन्ग प्ले करूंगा तुरंत ही चल जाएगा, देखिए, ये देखो, ठीक है। थोड़ी सी आवाज बढ़ा देता हूँ, ये देखो, ये देखो। फिर से मैं उंगली, देखिए अभी साउंड नहीं आ रहा, मैं यहाँ से फिर से उंगली लगाता हूँ, ये देखो, ये देखो, ये देखो। थोड़ा सा सॉन्ग काटता हूँ जिससे कि बेस आए, ये देखिए। अब मैं फिर से लगाता हूँ उंगली, और तेज हो जाएगा, ये देखो, ठीक है। आपने देख लिया। अब मैं यहाँ से दोस्तों क्या करूंगा, अब आपको दिखाऊंगा कि ये फॉल्ट ऐसे बनता क्यों है। ये चलिए यहाँ से फिर दूसरा सॉन्ग प्ले करता हूँ मैं, पहले एक बार देख लो,
ये देखो चली गई आवाज फट से के। अब मैं यहाँ फिर से लगाता हूँ, ये देखो, और हटाने के बाद तुरंत ही ये थोड़ी देर में चला जाएगा। और ये जाने वाला है साउंड, अभी देख सकते हैं, ये देखो साउंड चला गया। इस तरह से फरफरा के साउंड चला जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों, ये हमारे ऑडियो बोर्ड की नहीं है, ये प्रॉब्लम हमारी मेन वॉल्यूम की। जब किसी किसी ऑडियो बोर्ड में मेन वॉल्यूम खराब हो जाते हैं, वो ऑडियो आउटपुट में देने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि सबकी बेस डबल मिड इनकी सबकी सीरीज हो ही रहती है। वो ज्यादातर जो आजकल के मॉडिफाई बोर्ड रहते हैं जिनके अंदर आईसी बेस्ड होते हैं, और ये आईसी बेस्ड है। तो इसमें दोस्तों सब वेन मेल वॉल्यूम, आपका ट्रेबल वॉल्यूम और आपकी ये जो बेस वाला वॉल्यूम है, इनकी सबकी सीरीज है आपस में। तो इनमें से कोई सा भी अगर वॉल्यूम प्रॉपर खराब होता है, मतलब किसी वजह से थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है, तो आपके ऑडियो में दिक्कत आएगी। और यही मैंने इसके अंदर देखा। तो या तो इसके अंदर हम दोस्तों वॉल्यूम बदलेंगे, या यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा देंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी आपको वॉल्यूम की जगह रेजिस्टेंस लगा के दूंगा, क्योंकि दोस्तों मैं एक ऐसी रेजिस्टेंस लगाऊंगा, इसमें जो वॉल्यूम है आप देख सकते हैं, ये 100K का वॉल्यूम है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं 100K का वॉल्यूम है। तो मैं इसमें बेस इसकी ज्यादा भी ना रहे और कम भी ना रहे, तो मैं क्या करूंगा, 50K कोई भी एक रेजिस्टेंस लगा दूंगा इस पे। और चलिए मैं दोस्तों आपको लगा करके दिखा देता हूँ। तो सर मेरा यहाँ पे, ये एक बार कैमरा पकड़ लीजिएगा आप। मैं यहाँ पे या कम की रेजिस्टेंस ले लेता हूँ कोई, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है भाई, ये चलता रहना चाहिए। तो मैं यहाँ पे फिलहाल 27K की रेजिस्टेंस ले रहा हूँ। तो सर यहाँ पकड़िएगा इसको, पकड़ लीजिए आराम से। तो अब मैं यहाँ से एक रेजिस्टेंस लेनी है, मेरे पास ये खुली हुई है शायद, हाँ ये। तो मेरे पास ये 27K की रेजिस्टेंस, तो 27K की रेजिस्टेंस में दोस्तों इसके साथ लगा के छोड़ूंगा। देखिए यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे दिखाइएगा सर, ये देखिए, ये देखिए। ये देखिए तो हमारा एम्पलीफायर प्रॉपर काम करने लगा है उसी कंडीशन में। तो दोस्तों अगर इस तरह की प्रॉब्लम आती है, सबसे पहले आपको टोन चेंज करके देखने हैं। और वैसे तो मेथड यही है कि आप अपना मेन वोल्टेज चेक करनी है, मेन वोल्टेज के बाद दोस्तों ऑडियो चेक करनी है, ये सारी चीज चेक करने के बाद तभी आप काम करें किस सेक्शन पे काम करना है। तो आई होप आपको दोस्तों ये चीज समझ में आ गई होगी। आज वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला तो एक लाइक कर देना, और जो चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि 70% लोग हमारी वीडियो को पूरा देखते हैं और वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं जो पहले नए बंदे जुड़ रहे हैं। और हमारे 30% सब्सक्राइबर हैं जो कि हमारी वीडियो पूरा देख करके सब्सक्राइब भी किए हुए हैं पहले से ही। तो 70% ऐसे हैं जिन्होंने दोस्तों सब्सक्राइब नहीं कर रखा है और वीडियो देखते हैं। प्लीज एक सब्सक्राइब जरूर करके जाना अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए। थैंक यू।